नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। दोस्तों, आपकी फरमाइश में आज हम सर्दी जुकाम के बारे में बात करेंगे। सर्दी जुकाम का घरेलू उपाय, किस तरह से हम घर में अपनी सर्दी और जुकाम को ठीक कर सकते हैं, उसके लिए मैं आपको बताता हूँ आसान तरीका, बिल्कुल घरेलू उपाय। यदि आपके गले में खराश हो रही है तो आप क्या करें। सबसे पहले अगर आपके गले में खराश हो रही है, नाक भी बंद हो गया है, तो एक गिलास गर्म पानी लीजिए इस तरह से, और इसमें चुटकी भर नमक, ये देखिए ये नमक है, इसको चुटकी भर डालना है इस तरह से। चुटकी भर नमक आप इसमें डाल दीजिए और इससे गरारा कीजिए। गरारा करने से जो है आपको जो है बहुत राहत मिलेगी। आपकी सर्दी जुकाम जो है धीरे धीरे करके समाप्त हो जाएगी। तो गरारा करें, नमक का गरारा करें। अगला उपाय, हाँ दोस्तों, अगला उपाय है हल्दी। दोस्तों, हल्दी के बारे में हम सभी जानते हैं, बहुत फायदेमंद है। तो इसको करना क्या है, इसको हल्दी को लेना है और एक गिलास दूध लेना है आपको। ये देखिए दूध है, तो एक गिलास दूध लीजिए, गर्म दूध, उसमें हल्दी डालिए और उसको लीजिए। इससे जो है आपके अंदर का जो कफ वो भी खत्म हो जाएगा और खांसी है वो भी समाप्त हो जाएगी। अगला उपाय मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, गर्म पानी है, गर्म पानी में आपको करना क्या है, नींबू है, नींबू को निचोड़ना है और इसमें शहद डालनी है। हाँ दोस्तों, शहद डालना है। तो आपको जो है एक चम्मच शहद और एक चम्मच जो है नींबू का रस गर्म पानी में मिलाइए और इससे पीजिए। आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि नींबू जो होता है, नींबू में विटामिन सी होता है, तो ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप इसको लीजिए, आपका जुकाम समाप्त हो जाएगा, खांसी समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको खजूर मिले तो खजूर का सेवन करें। खजूर को जो है दूध में उबाल लें खजूर को और उसको सेवन करें तो बहुत फ़ायदा होगा। एकदम खजूर जरूर खाइए। खजूर जो है आपके लिए जो है खांसी के लिए एक रामबाण है। तो आप खजूर को पानी दूध में उबाल लें और लें। दोस्तों, जुकाम से परेशान व्यक्ति को ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए और फलों का रस पीना चाहिए। तुलसी के पत्ते अगर आपको मिल जाए तो ये तो बहुत ही अच्छा है। तो आप कहीं से भी जो है तुलसी का पत्ता लीजिए, उसे धोइए, साई खाइए और 10 से 12 पत्तों का अच्छे से धो लीजिए और उसको चबाइए, और हो सके तो इसका काढ़ा भी बनाइए और काढ़ा बनाकर इसको पीजिए। दोस्तों, काढ़ा बनाइए, तुलसी, पुदीना और काली मिर्च, और साथ में जो है आपको ये अदरक डालना है। तुलसी, पुदीना, काली मिर्च और अदरक, इसका जो है आप जो है बनाइए काढ़ा और इसे लीजिए, बहुत फ़ायदा होगा। अगला उपाय है शहद। हाँ दोस्तों, शहद और अदरक, हाँ दोस्तों, दोनों का इसका रस निकालिए। एक चम्मच इसका रस निकालिए आप। ये गिर गया है थोड़ा, इसे ठीक कर लेता हूँ। हाँ तो दोस्तों, ये अदरक है, इसका रस निकाल लीजिए एक चम्मच, और एक चम्मच अदरक का रस और एक चम्मच शहद, इसे आप लीजिए। दिन में 2 बार लीजिए, इससे बहुत आराम मिलेगा। दोस्तों, लहसुन है, लहसुन इसका जो है आप सूप बनाइए और इसको भी लीजिए, इससे आपको बहुत राहत मिलेगी। तो दोस्तों, जुकाम से संबंधित ये जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने मित्र प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।